अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक ठाक। वेलकम बैक टू माय चैनल। आपको पता है कराची में पूरा हफ्ता पिछले बारिश हुई है, उसके बाद माशाल्लाह माशाल्लाह आज देखें कितनी हसीन सुबह। आज है सैटरडे और 14 सितंबर है आज। और आज माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत प्यारी सुबह है, अल्हम्दुलिल्लाह। मज़ा आ रहा है देख के, तबीयत फ्रेश हो रही है, सारी धूल पट्टी बैठ गई है। क्लियरिटी देखिए आप माशाल्लाह, देखिए ज़रा डॉल्फिन क्लिफ्टन भी यहाँ से नज़र आ रहा है। मैं इस वक्त शाह फैसल पे हूँ, शाहरा भुट्टो पे। यहाँ से आपको डॉल्फिन क्लिफ्टन भी वो देखिए नज़र आ रहा है।